दोस्तों हमारा हिगविजन का DVR है और ये DVR जो बार बार बीप कर रहा है, साउंड कर रहा है यार, तो अच्छा नहीं हो रहा। हमारी जो हार्ड डिस्क है वो ख़राब हो गई है। देखो ये बोल रहा, तो हमेशा बंद करेंगे बीप को। सेटिंग में जाएंगे, सिस्टम में जाने के बाद इवेंट में जाएंगे। इवेंट में जाने के बाद इधर एक्सप्रेशन में जाएंगे। तो दोस्तों हम आ गए हैं एक्सप्रेशन में। एक्सप्रेशन में आने के बाद आपको HD फुल यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक हो गया हमारा नॉर्मल लिंक से। इसका ये खाली पड़ा है, ये भी खाली पड़ा है। ये डब्बे हैं, बॉक्स हैं, इनमें क्लिक करना होगा। अब हमें इन अनलिंक करना है। अनलिंक ऑलरेडी हो गया है। इस पर भी देखो, यहाँ से हटा देंगे, फिर क्लिक कर देंगे। कर दिया और यहाँ से हटा दिया। और फिर इस पर नेटवर्क डिस्कनेक्टेड पे इस पर आई नहीं था। और फिर इस पर IP कॉन्फ़िग पे यहाँ से अनक्लिक कर देंगे। इलीगल लॉगिन, इस पर कुछ नहीं है। जैसा रिकॉर्ड एक्सप्रेशन तक करेंगे, जैसे ऑडियो इनेबल करेंगे और यहाँ से अप्लाई कर देंगे। जैसे ही साउंड बंद हो जाएगा, देखना आप। लाइट भाग गई थी इसलिए आ गया। साउंड बंद हो गया है। वापस सब लाइट आ गया। सिर्फ 95 रुपीज़ अपने फायदे की चीज़। ये हमारा DVR लगा हुआ है, ये बीप कर रहा था। अब इसकी बीप बंद हो गई है। इसकी बीप बंद कर दी। अब बीप बंद हो गई है, साउंड नहीं आ रहा। ठीक है दोस्तों, अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।